सेवन वैलीज डीएमसी की तरफ से मॉडर्न स्मार्ट लिविंग का नया कॉन्सेप्ट खूबसूरती से डिजाइन किया गया 640 स्क्वायर फुट लग्जरी होम जो अर्बन और रूरल दोनों लाइफस्टाइल्स के लिए परफेक्ट है। इसमें न्यू कंफर्टेबल बेडरूम्स, अटैच्ड बाथरूम्स और मॉडर्न शावर एरियाज के साथ मौजूद हैं, जबकि एक स्पेशियस लिविंग रूम फैमिली कंफर्ट और रिलैक्सेशन के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया है। मॉडर्न स्टाइल, क्वालिटी फिनिशिंग और तमाम जरूरी अम्यूनिटीज के साथ तैयार किया गया ये होम सिटी या नेचर दोनों जगहों पर पुरसुकून जिंदगी के लिए आइडियल है। फार्म हाउसेस, रिजॉर्ट्स, गेस्ट होम्स और प्राइवेट रेजिडेंसेस के लिए परफेक्ट सोल्यूशन। व्यूइंग अपॉइंटमेंट और मजीद मालूमात के लिए आज ही हमसे रब्ता करें।